हेलो एवरीवन, वेलकम बैक। आज मैं कुकिंग से रिलेटेड कोई वीडियो नहीं अपलोड कर रही हूँ। ये एक छोटा सा वीडियो है मेरे लास्ट ईयर वेकेशन का, जो कि मैं केप टाउन गई थी अराउंड क्रिसमस पे अपने भाई के साथ। और ये टेबल माउंटेन है जो कि 7th नेशनल वंडर्स में आता है। हमने पहले से ही प्री बुकिंग कर ली थी इन सब चीज़ों की ऑनलाइन। वो बहुत ही कन्वीनियंट रहता है, अगर आप कहीं वेकेशन पे जाते हैं तो प्री बुकिंग कर लें, उससे आपका टाइम सेव होता है। ये हम केबल कार से जा रहे हैं बिकॉज़ जो टेबल माउंटेन है वो काफ़ी हाइट पर है। लोग ट्रैकिंग भी कर रहे थे, बट हमारे पास ज़्यादा टाइम नहीं था, तो हमने ये केबल कार से गए थे हम ऊपर। ये देखिए, ये काफ़ी ही ऊंचाई पर है। आप देख सकते हैं टेबल माउंटेन एक फ्लैट है, बिल्कुल नेचुरल है और बहुत ब्यूटीफुल है। अगर आप कभी केप टाउन जाते हैं तो एक बार टेबल माउंटेन ज़रूर जाइएगा। आप देख सकते हैं कि कितना सुंदर लग रहा है। ये टेबल माउंटेन के ऊपर से मैंने कुछ पिक्चर्स क्लिक करवाई थी, तो आप देख सकते हैं कितनी ब्यूटीफुल जगह है ये, कितना ब्यूटीफुल लग रहा है चारों तरफ से। और मज़े की बात ये है कि इतनी अच्छी हवा चल रही थी उस दिन, और पूरा फॉग से भरा हुआ था ये माउंटेन, आप देख सकते हैं। और आप आगे इस वीडियो में देखिएगा टेबल माउंटेन के कुछ अच्छे दृश्य। फ्रेंड्स, आई होप आपने मेरा ये टेबल माउंटेन केप टाउन का वीडियो लाइक किया। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, हिट द बेल आइकन और शेयर कीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग मेरी ये वीडियो देखें और इन्जॉय करें। मैं एक
नई वीडियो के साथ नेक्स्ट वीक आऊँगी। तब तक के लिए थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस एंड बी एट होम, बी सेफ। थैंक यू।